हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर थर्ड लेक्चर ऑन कोरोनरी ऑक्लूजन। टिल नाउ वी हैव लर्न दैट ब्लॉकेज इन कोरोनरी आर्टरीज इज कॉल्ड एज कोरोनरी ऑक्लूजन एंड कोरोनरी ऑक्लूजन लीड्स टू इस्कीमिक हार्ट डिजीज़। द कॉज ऑफ इस्कीमिक हार्ट डिजीज़ कैन बी अंडरस्टूड अंडर थ्री हेडिंग्स। नंबर वन, कोरोनरी एथेरोस्क्लेरोसिस। नंबर टू, सुपर एडेड चेंजेस इन कोरोनरी एथेरोस्क्लेरोसिस। एंड नंबर थ्री, नॉन एथेरोस्क्लेरोटिक कॉजेस। टिल नाउ वी हैव स्टडीड दैट कोरोनरी एथेरोस्क्लेरोसिस मीन्स हार्डनिंग एंड नैरोविंग ऑफ कोरोनरी आर्टरीज। सम फर्दर चेंजेस में ऑकर इन ऑलरेडी एथेरोस्क्लेरोस्ड कोरोनरी आर्टरीज विच फर्दर एग्रावेट एंड कॉम्प्लिकेट द कोरोनरी ऑक्लूजन। नाउ वी विल लुक एट थर्ड एंड फाइनल हेडिंग अंडर कॉजेस ऑफ इस्कीमिक हार्ट डिजीज। द थर्ड हेडिंग इज़ अबाउट नॉन एथेरोस्क्लेरोटिक कॉजेस ऑफ इस्कीमिक हार्ट डिजीज। अर्लियर टू हेडिंग्स वेयर रिलेटेड टू एथेरोस्क्लेरोटिक कॉजेस इन विच हार्डनिंग एंड नैरोविंग ऑफ कोरोनरी आर्टरीज हैपन्स, बट देर आर सम अदर कॉजेस ऑल्सो विच प्रोड्यूस कोरोनरी ऑक्लूजन विदाउट कॉजिंग हार्डनिंग एंड नैरोविंग ऑफ कोरोनरी आर्टरीज। दीज कॉजेस आर ग्रुप्ड अंडर द हेडिंग ऑफ नॉन एथेरोस्क्लेरोटिक कॉजेस ऑफ कोरोनरी ऑक्लूजन। Now we will look at these causes. So these causes are, first one is vasospasm. Vasospasm means contraction of blood vessels. So simply you can understand that if contraction of blood vessels occurs, then blood flow will be reduced, or if complete contraction occurs, then it can be blocked completely. Second is stenosis of coronary ostia. Ostia means opening. Coronary ostia is opening of coronary arteries, that is where coronary arteries opens in heart muscles. Stenosis means narrowing. So stenosis of coronary ostia means narrowing of coronary arteries, that is narrowing of coronary opening in the heart muscles. Obviously this narrowing will cause blockage of blood flow. Third one is arteritis. Arteritis means inflammation of arteries. Fourth one is embolism. And emboli can be anything like blood clot or air bubble, etc. That travels in this blood clot or air bubble, etc. travels in blood vessel and lodges in a vessel to cause obstruction to blood flow. Fifth one is thrombotic diseases. Thrombosis means coagulation or clotting of the blood. Thrombosis means coagulation or clotting of the blood. In thrombotic diseases, the tendency of blood to form clot is increased, and this clot then obstructs blood flow. Sixth one is trauma. Trauma may cause leaking of blood, which forms thrombus and ultimately which obstruct blood flow. Next one is aneurysm. Aneurysm is ballooning of artery due to weakness in its wall. Blood flowing through arteries puts pressure on its wall, and if some area of artery is weakened, ballooning occurs there, and this reduces lumen of vessel and obstructs blood flow. So here you can see an image of aneurysm. So in this area is weakened, so blood flowing through this artery puts pressure here in this wall, and because this area is weakened, this wall is weakened, it causes a bulging and it looks like a balloon. So it is called as ballooning, which is technically called as aneurysm. So aneurysm is another non-atherosclerotic cause of coronary occlusion. Eighth one is compression. Sometimes a tumor of nearby structure compresses coronary artery and which cause occlusion. So these are non-atherosclerotic causes of ischemic heart disease. And with this, the topic of etiopathogenesis of ischemic heart disease also concludes. Now we will look at effects of ischemic heart disease, or we can also say effects of myocardial ischemia, because ischemic heart disease also means myocardial ischemia. Myocardial means myo means muscle, cardial means heart, ischemia means
इसकी लैक ऑफ ब्लड सप्लाई। सो वी नाउ वी विल लुक एट इफेक्ट्स ऑफ मायोकार्डियल इस्कीमिया। सो फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज़ नॉट नेसेसरी दैट कोरोनरी ऑक्लूजन और इस्कीमिक हार्ट डिसीज विल ऑलवेज प्रोड्यूस सिम्टम्स। इफ ब्लॉकेज इज स्मॉल देर मे नॉट बी एनी सिम्टम। द इफेक्ट्स ऑफ कोरोनरी ऑक्लूजन और इस्कीमिक हार्ट डिसीज और मायोकार्डियल इस्कीमिया डिपेंड्स अपॉन सडननेस ऑफ ऑनसेट, ड्यूरेशन, डिग्री, लोकेशन एंड एक्सटेंट ऑफ द एरिया अफेक्टेड बाय मायोकार्डियल इस्कीमिया। सो द इफेक्ट्स डिपेंड ऑन सडननेस ऑफ ऑनसेट, ड्यूरेशन, डिग्री, लोकेशन एंड एक्सटेंट ऑफ एरिया अफेक्टेड बाय मायोकार्डियल इस्कीमिया। सो फ्रॉम असिम्टोमेटिक केसेस टू इंक्रीजिंग सीवियरिटी द इफेक्ट्स कैन बी स्टडीड अंडर फॉलोइंग हेडिंग्स। सो फर्स्ट वन इज ऑब्वियसली असिम्टोमेटिक स्टेट, नेक्स्ट इज एंजाइना पेक्टोरिस, थर्ड वन इज एक्यूट मायोकार्डियल इन्फार्क्शन, देन क्रोनिक इस्कीमिक हार्ट डिसीज ऑल्सो नोन एज इस्कीमिक कार्डियोमायोपैथी एंड ऑल्सो नोन एज मायोकार्डियल फाइब्रोसिस, एंड लास्ट वन इज द मोस्ट सीवियर इफेक्ट इज सडन डेथ। हियर समटाइम्स यू विल कम अक्रॉस द टर्म एक्यूट कोरोनरी सिंड्रोम्स। सो रिमेंबर दैट इट इंक्लूड्स अ ट्रायड ऑफ एक्यूट मायोकार्डियल इन्फार्क्शन, अनस्टेबल एंजाइना एंड सडन कार्डियक डेथ। नाउ वी विल लुक एट द इफेक्ट्स वन बाय वन। फर्स्ट वन इज ऑब्वियसली असिम्टोमेटिक स्टेट, सो इट कैन बी लेफ्ट अलोन बिकॉज देर इज नो सिम्टम्स। सेकेंड वन इज एंजाइना पेक्टोरिस। एंजाइना मीन्स सीवियर लोकल पेन। द वर्ड पेक्टोरिस इज ड्राइव्ड फ्रॉम वर्ड पेक्टस, एंड पेक्टस मीन्स ब्रेस्ट और चेस्ट। सो एंजाइना पेक्टोरिस इज सीवियर लोकलाइज्ड पेन ऑफ चेस्ट। इट्स डेफिनेशन इज ए कंडीशन मार्क्ड बाय सीवियर पेन इन द चेस्ट, ऑफन ऑल्सो स्प्रेडिंग टू द शोल्डर्स, आर्म्स एंड नेक, ओविंग टू एन इनएडिक्वेट ब्लड सप्लाई टू द हार्ट। एंजाइना रिजल्ट्स फ्रॉम ट्रांजिएंट मायोकार्डियल इस्कीमिया। एंजाइना रिजल्ट्स फ्रॉम ट्रांजिएंट मायोकार्डियल इस्कीमिया। ट्रांजिएंट मीन लास्टिंग ओनली फॉर अ शॉर्ट टाइम। सो व्हेन ब्लड सप्लाई टू हार्ट इज इम्पेयर्ड फॉर अ शॉर्ट टाइम ड्यू टू एनी रीजन, वी फील पेन, विच इज कॉल्ड एज एंजाइना पेक्टोरिस और सिंपली एंजाइना। द पेन इन एंजाइना इज फेल्ट इन सब एक्सटर्नल और पेरिकार्डियल रीजन ऑफ द चेस्ट। लेट्स लुक एट दिस इमेज शोज सब एक्सटर्नल लोकेशन। सब एक्सटर्नल मीन्स बिलो एक्सटर्नम एंड पेरिकार्डियल मीन्स द सर्फेस ओवर द हार्ट। सो द पेन इन एंजाइना इज फेल्ट इन सब एक्सटर्नल और पेरिकार्डियल रीजन ऑफ द चेस्ट। सो द पेन इज इंक्रीज्ड बाय एक्टिविटी एंड डिक्रीजेस बाय रेस्ट। इन एंजाइना द पेन इंक्रीजेस व्हेन यू डू एक्टिविटी एंड इट डिक्रीजेस व्हेन यू डू रेस्ट। सो ऑफन यू विल सी दैट इफ अ पर्सन सफर्स फ्रॉम एंजाइना व्हेन ही पुट्स सीवियर वर्क, रिस्ट्रेनस वर्क, ही विल हैव पेन बिकॉज हिज डिमांड फॉर ब्लड विल बी इंक्रीज्ड ड्यू टू एक्टिविटी। ब्लड डिमांड विल इंक्रीज बट बॉडी इज अनेबल टू सप्लाई दैट ब्लड, सो पेन ऑकर्स। एंड व्हेन द पर्सन टेक रेस्ट देन डिमांड रिड्यूसेस विच ऑल्सो रिड्यूस पेन। सो दिस इज द एंड देन नेक्स्ट इज देर आर थ्री पैटर्न्स ऑफ एंजाइना। नंबर वन इज स्टेबल और टिपिकल एंजाइना। नंबर वन इज कॉल्ड एज स्टेबल और टिपिकल एंजाइना। दिस इज मोस्ट कॉमन पैटर्न। इट ऑकर्स आफ्टर फिजिकल एक्जर्शन और इमोशनल एक्साइटमेंट एंड इज रिलीव्ड बाय रेस्ट। ओके सो दिस इज मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ एंजाइना इन विच अ पर्सन फील्स पेन व्हेन ही इज पुटिंग फिजिकल एक्जर्शन और ही इज अंडर इमोशनल एक्साइटमेंट, एंड व्हेन ही गेट्स रेस्ट द पेन इज रिड्यूस्ड। एंड इन दिस नो इरिवर्सिबल मायोकार्डियल इंजरी ऑकर्स। ओके नेक्स्ट वन इज कॉल्ड एज प्रिंस मेटल्स एंजाइना। प्रिंस मेटल्स वेरियंट एंजाइना। प्रिंस मेटल वॉज एन अमेरिकन कार्डियोलॉजिस्ट हु फर्स्ट डिस्क्राइब्ड दिस कंडीशन, सो दिस कंडीशन इज नेम्ड आफ्टर हिम। दिस टाइप ऑफ एंजाइना ऑकर्स इवन एट रेस्ट। सो इन फर्स्ट कंडीशन, फर्स्ट पैटर्न वी हैव सीन दैट पेन ऑकर्स व्हेन वी डू एक्टिविटी, बट दिस प्रिंस मेटल वेरियंट एंजाइना इज मोर सीवियर फॉर्म एंड इन दिस पेन इवन ऑकर्स एट रेस्ट। थर्ड पैटर्न इज कॉल्ड एज अनस्टेबल और क्रिसेंडो एंजाइना।
The word crescendo means the highest point reached in a progressive increase of intensity. So if you take some, for example, a sound which increases in intensity gradually, so highest point of intensity will be called as crescendo. And this type of angina is also known as pre-infarction angina or acute coronary insufficiency. This is most serious pattern of angina. This pattern is most serious. Pain is more frequent and prolonged. Pain often occurs at rest also. It indicates an impending acute myocardial infarction. So if a person is having unstable or crescendo angina, then you can say that the person in near future will have myocardial infarction. So here the topic of angina pectoris concludes, and in next lecture we will look at next effect of myocardial ischemia, that is acute myocardial infarction. This is it from me today. I hope you would have enjoyed this lecture, and if you have any doubt, please ask in comment section. Thanks guys, take care.